फैज़ाबाद में है ट्रैफिक जैम। पीस कल्चरल हो रहा है यहाँ पे, पूरा ट्रैफिक जाम है हर तरफ से, देख सकते हैं फैज़ाबाद में ट्रैफिक जाम का मंजर। इधर आया ये सामने मेट्रो स्टेशन। फैज़ाबाद नाज़रीन, फैज़ाबाद के बारे में बताते चले, यहाँ से पूरे पाकिस्तान के लिए आपको गाड़ियाँ मिलती है फैज़ाबाद से। लिखा हुआ है गुजरांवाला, गुजरात, मुजफ्फराबाद, चकवाल, चौंडा, मुजफ्फरवाल, सियालकोट, नारवाल, मीरपुर, मरी, लाहौर और दीगर पाकिस्तान के शहरों में आपको फैज़ाबाद से गाड़ियाँ मिलेगी। ये सामने मेट्रो स्टेशन फैज़ाबाद। ट्रैफिक जाम की वजह से पूरा रोड खाली है। स्काईवे ऑफिस की जानिब यहाँ से हम टिकट लेंगे।